सूत्रधार का किरदार जो साडे फादर साहब पहले निभांदे सी उन्हां दी बदौलत राम जी की इच्छा नाल ओह साडी झोली पिया दोनों भरावां दे इंस्टीट्यूट है उहदी कैबिनेट सैट की जाती है। उस तरह ईश्वर भी अपनी कैबिनेट सैट करते हैं। उन्हें पता कि मैं अपना काम कदों करा। वो कहिंदे ना कि साडे गुरबाणी 'च लिखा कि अपना काम आप करावे। जिन्हों उहदी इच्छा है उन्हें उहदे अंदर वो जोत जगा देनी है ते उहदे ते कृपा हो जानी है। मैं अक्सर अपने वड्डे भाई साहब नाल भी यही गल करदा कि भाई जी असीं सारा साल काम करदे हां लेकिन साडी जिंदगी दे बेहतरीन दिन होंदे 8-9 दिन ते ये बेहतरीन दिन जिहड़े असीं कदी भी नहीं खुंझना चाहवांगे। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਰਿਆਦਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਹਿਣਾ ਪੈਣਾ ਔਰ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਵੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਭਗਵਾਨ ਦੇਖੋ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਫੋਲੋਅਰ ਹਾਂ ਭਗਵਾਨ ਰਾਮ ਦੇ ਫੋਲੋਅਰ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਖੁਦ ਇੱਕ ਮਰਿਆਦਾ ਦੇ ਮੂਰਤੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਜੇ ਉਹ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਅਡੋਪਟ ਕਰਾਂਗੇ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਸਾਡੀ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਕਿੱਦਾਂ ਅਡੋਪਟ ਕਰੇਗੀ ਇਸ ਚੀਜ਼। ਔਨ ਕੈਮਰਾ ਔਨ ਸਕਰੀਨ ਮੈਂ ਅੱਜ ਇੱਕ ਗੱਲ ਐਲਾਨ ਕਰਨਾ ਤੁਹਾਡੇ ਚੈਨਲ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਤੋਂ ਕਿ ਉੱਥੇ ਜਾਣਾ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਸਾਡੀ ਪੱਕੀ ਨੌਕਰੀ ਦੋਨੋਂ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਸਕਦੇ। ਪਠਾਨਕੋਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਰੀਬ 100 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੀ ਰਾਮਾ ਡਰਾਮੈਟਿਕ ਰਾਮਲੀਲਾ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਸਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਸਿੱਖ ਭਰਾ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਸੂਤਰਧਾਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕੀ ਸੂਤਰਧਾਰ ਦਾ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇਸ ਵਕਤ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਕਮਲਦੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਜਨਾਬ ਕੀ ਸੂਤਰਧਾਰ ਦਾ ਰੋਲ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਸ ਬਾਰੇ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਜਾਣੂ ਕਰਵਾ ਦਿਓ। ਸਾਡੇ ਪਰਮ ਆਦਰਣੀਏ ਸਮਰਣੀਏ ਪੰਡਿਤ ਚੂਨਲਾਲ ਪਾਲ ਸਾਹਿਬ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦਿਲੋਂ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਰਮਾਇਣ ਹਿਮਾਚਲ ਦੀ ਭੂਮੀ 'ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਕਰੀਬਨ 10 ਸਾਲ 'ਚ ਕੰਪਾਈਲ ਕੀਤੀ ਲਿਖੀ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਜੋ ਯੋਗਦਾਨ ਸੀਗਾ ਉਹ ਹੈ ਕਹਾਣੀ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਰਮਾਇਣ ਦਾ ਨਰੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਸੂਤਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੋ ਕਿ ਸੂਤਰਧਾਰ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਜੋ ਸਾਡੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਪਹਿਲੇ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਰਾਮ ਜੀ ਦੀ ਇੱਛਾ ਨਾਲ ਉਹ ਸਾਡੀ ਝੋਲੀ 'ਚ ਪਿਆ ਦੋਨੋਂ ਭਰਾਵਾਂ ਦੇ। ਮੈਂ ਕਨਵਰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਮਨੋ ਮੇਰੇ ਵੱਡੇ ਬ੍ਰਦਰ ਜਗਦੀਸ਼ ਸਿੰਘ ਦੀਪੂ ਆਪਣੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਨਾਲ ਔਰ ਰਾਮ ਜੀ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸੂਤਰਧਾਰ ਦਾ ਰੋਲ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੂਤਰਧਾਰ ਦਾ ਜੋ ਮੇਨ ਕੰਮ ਹੈ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜੋ ਰਮਾਇਣ ਹੈ ਜੋ ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਨੇ ਲਿਖੀ ਹੈ ਭਗਵਾਨ ਰਾਮ ਦੀ ਜੋ ਲੀਲਾ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਸ਼ਾਇਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਨਵਰਟ ਕਰਕੇ ਮੌਸੀਕੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧੁਨ ਬਣਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਕਹਾਣੀ ਜੋ ਹੈ ਭਗਵਾਨ ਰਾਮ ਦਾ ਜੋ ਚਰਿੱਤਰ ਹੈ ਭਗਵਾਨ ਰਾਮ ਨੇ ਜੋ ਉੱਥੇ ਲੀਲਾਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਨਮ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਨਵਾਸ ਜਾਣ ਤੱਕ ਰਾਜ ਤਿਲਕ ਤੱਕ ਸਟੈਂਜ਼ਾ ਬਾਈ ਸਟੈਂਜ਼ਾ ਜੋ ਸ਼ਾਇਰੀ ਪੰਡਿਤ ਜੀ ਨੇ ਲਿਖੀ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਗਾ ਕੇ ਔਨ ਸਟੇਜ ਵਿਦ ਮਿਊਜ਼ਿਕ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਜੋ ਸੂਤਰਧਾਰ ਅਸੀਂ ਰੋਲ ਅਸੀਂ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਜੋ ਅਸੀਂ ਉਸ ਗਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਉਹੀ ਸੀਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨੂੰ ਐਕਟ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਰਾਮਲੀਲਾ ਦਾ ਮੰਚਨ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਜੁੜ ਗਏ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਵੱਲੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੋਂ ਪ੍ਰੇਰਣਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਬਾਰੇ ਜਾਗੀ ਕਿ ਕਿਉਂ ਨਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਜਾਂ ਦੋਨੇ ਭਰਾ ਅਸੀਂ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਮੰਚ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਰੀਏ? ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਸਵਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ। ਇਸ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਮੈਂ ਇੱਕ ਲਾਈਨ 'ਚ ਵੀ ਦੇ ਸਕਦਾ ਕਿ ਰਾਮ ਜੀ ਦੀ ਇੱਛਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਛਾ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮੈਂ ਉਸ ਪਾਸੇ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇੰਸਟੀਟਿਊਟ ਹੈ ਉਹਦੀ ਕੈਬਨਿਟ ਸੈੱਟ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਈਸ਼ਵਰ ਵੀ ਆਪਣੀ ਕੈਬਨਿਟ ਸੈੱਟ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਕਰਾਂ
वो कहिंदे ना कि साडे गुरबाणी च लिखा कि अपना काम आप करावे, जिन्हों ओदी इच्छा है उन्हें ओदे अंदर वो जोत जगा देनी है ते ओदे ते कृपा हो जानी है। हुण असीं गल करिए कि साडे नाल असीं किस तरह संपर्क विच आए या ये साडे ते कृपा किदां हुई, ओदा मेन कारण तुहानूं दस्सिया कि भगवान की इच्छा, सैकेंडली साढ़े फाज़ साहब जिन्हां ने 50 साल रामा ड्रामेटिक क्लब दे विच बतौर म्यूजिक डायरैक्टर बतौर एक्टर सेवा की, सारा म्यूजिक का कार्यभार उन्हां दे शोल्डर्स ते सी। उन्हां दा यादगार रोल दशरथ, उन्हां दा यादगार कहानी जो गाते सीगे जो कि लोग आज भी उन्हें याद करते हैं, और साढ़े मौजूदा डायरैक्टर साहब श्री प्रदीप महेंद्रू जी अक्सर कहते हैं कि उन्हां दी आवाज़ इन्नी बुलंद सीगी कि कमाल हो जाता सी जदों गाते सीगे। सो घर का माहौल साडा शुरू तो इस तरह रहा, उन्होंने सुनना, उन्होंने नाल जाना, तो एक जो भगवान राम की कृपा वो जिहड़ी है उन्होंने साढ़े ते भी होनी शुरू हो गई। क्योंकि तुसी ये चीज़ डिनाई नहीं करोगे कि जदों असी अपनी गल करते हैं, जदों बच्चे हैं या कोई भी बच्चा है वो अपने पेरेंट्स नूं या वड्डियां नूं ऑब्जर्व करता है कि वो की कर रहे हैं, तो उन्हों ही फॉलो करता। उ चीज़ शायद साढ़े चाहिए कि असी उन्होंने जाद्या वेखते सी, उन्होंने एक्ट करद वेखते सी, घर का माहौल ऐसा होंदा सीगा, उन्होंने घर रियाज़ करना, उ प्रार्थनावां गाणियां, गाने रियाज़ करने, फिर असी उन्होंने रिहर्सल दे जाना उस टाइम ते। वो करते करते वो साढ़े इस तरह करो कि जिस तरह साढ़े शरीर को चलाने वास्ते ऑक्सीजन काम कर रहा है, तो उस तरह ही साढ़े ब्लड दे विच वो चीज़ां भी आनियां शुरू हो गई, जिस करके साडा इंटरस्ट, क्योंकि है तो अच्छा काम है, ठीक है ना, अच्छा काम है। और सानू बड़ा, मैं एक गल इत्थे जरूर एड ऑन करांगा कि मैं अक्सर अपने बड़े भाई साहब नाल भी यही गल करदा कि भाजी असी सारा साल काम करने हैं लेकिन साडी जिंदगी दे बेहतरीन दिन होंदे 8-9 दिन, तो ये बेहतरीन दिन जिहड़े असी कदी भी नहीं खुंझना चाहवांगे। और यकीनन ऑन कैमरा ऑन स्क्रीन मैं अज एक गल ऐलान करना तुहाडे चैनल के माध्यम तो कि उत्थे जाना सेवा करनी साडी पक्की नौकरी दोनों भरावां दी जिहड़ी कि असी कदी भी नहीं छड्ड सकदे। जिवें तुसीं दस्सिया कि फादर साहब नूं करदे वेखदे सी, उस तों बाद तुहाडा ध्यान इधर वल खिंचदा गया, तुहाडे बच्चिआं दा ध्यान हुण तुहानूं देख के जांदा है? बिल्कुल जांदा जी। पिछले साल साडी वड्डी बेटी, साडी दो बेटियां हन, वड्डी बेटी ने साडे नाल परफॉर्म किया, भजन गाया। इस साल थोड़ा सा शड्यूल स्टडीज़ की वजह नाल बिजी है, वो थोड़ा टाइम नहीं दे पा रही क्योंकि वो कैरियर भी, वो भी राम जी ने कृपा करनी है। तो छोटी बेटी साड़ी रोज़ आती साढ़े नाल, तो कल जिस तरह हुण अष्टमी होएगी, अज असी तुहाडे नाल रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो अष्टमी तो माता राणी असी उन्हों बनावांगे। तो मैनू खुशी हुंदी है, खुशी भी है और मैनू इक सैटिस्फैक्शन भी है। उहदा कारण है कि माँ प्यो हर वेले बच्चिआं नाल नहीं रह सकदे, कल नूं बच्चिआं ने अपनी हायर स्टडीज़ वास्ते बाहर भी जाना है, जॉब भी करनी है। उस टाइम तो प्रभु राम का आशीर्वाद संस्कार जो उन्होंने रामायण के थ्रू मिल जाएंगे, गुरबाणी थ्रू मिल जाएंगे, उ उन्होंने ता उम्र चलेंगे। कल उन्होंने अपनी फैमिली जाना है तो वह जोड़ा इंप्रैशन है रामायण की जो सीख है वो कितना कितने नज़र आएगा जी। तो सानू खुशी होंगी है कि साढ़े बच्चों का इंट्रस्ट है, शौक है, और वो इसकी वेट करते हैं कि कदों यह रामलीला शुरू होवे। तो ईवन कि असी रिहर्सल जाते हैं तो साड़ी छोटी बेटी अक्सर कहती कि पापा छोटी रामलीला कब शुरू होगी, और रिहर्सल छोटी रामलीला कहती है, ये बड़ी रामलीला। तो सानू उदी सादगी ते भी बड़ा अच्छा लगता है, तो असी भगवान राम का धन्यवाद करते हैं कि बच्चे अंदर भी यह जो चल रही। असी जदों देखते हैं कि रामलीला का जो मंचन होता है, अक्सर असी देखते हैं तुसी दोनों ब्रदर एक साइड एक छोटा जिहा कैबिन है जिथे बैठते हो, बड़ा नोट भी करते हैं असी, तुसी कोई उस टाइम किसी ना विचार वटांदरे नहीं करते, आपस दे विच ही रहिंदे हो, ते की चलदा ओ उस टाइम जदों तुसी ओ वस्त्र पहन लैंदे हो, मन दे विच की चलदा उस वेले? बड़ी खुशी दी गल है कि तुसी सानूं नोटिस भी करते हो, बड़ा अच्छा लग्या तुहाडी गल सुन के। खैर उस वेले असी राममई हैं, साडे दिमाग दिलो दिमाग च कोई विचार नहीं है, कुछ नहीं सोचते, सिर्फ असी उत्थे बैठ के जिहड़े प्रोग्राम दी जिहड़ा रामलीला दा जो मंचन हो रहा है, असी एक एक एक्टर नूं
वह भावें साढ़े तो उम्र वड्डा है या हम उम्र है या साढ़े तो उम्र छोटा है, यकीन मनो वो स्टेज पर एक्ट कर रहे हैं। जे गायकी का काम असं कर रहे हैं, ब्रदर मेरे कर रहे हैं या साढ़े राम जी भी करते नाल जो हारमोनीयम प्ले करते हैं, लेकिन जोड़े उत्थे बच्चे जोड़े साढ़े तो छोटे भी हैं वो एक्ट असं उन्होंने ओबजर्व करते देखते हैं और असं कोशिश करते हैं उन्होंने कुछ सीखने की। इस करके साडा पूरा ध्यान उत्थे ही केंद्रित होंदा है कि ये जिहड़े बच्चे आ रहे हैं स्टेज पर क्योंकि गल तो सीखण दी है, जो सीख्या किसी को भी जा सकता है। तो असी उस टाइम जिहड़ा दोनों ब्रदर उत्थे बैठ के साडे दिलो दिमाग दे विच तां कुछ नहीं है चल रहा, लेकिन साडा फोकस साडी डाइवर्शन सारी प्रभु राम दी लीला उत्ते ही हैगी है क्योंकि असी उस चीज़ नूं एंजॉय करते हैं। और कॉस्ट्यूम्स अभी पाए होंगे है तो कॉस्ट्यूम के बड़ा अच्छा सवाल है कि जो भी कॉस्ट्यूम पा लेंगे ना तो तुम्हें मर्यादा के भी रहना पैना है और रहना चाहिए भी है क्योंकि असी भगवान देखो असी फॉलोअर हैं, भगवान राम के फॉलोअर हैं कि जो खुद एक मर्यादा दे मूर्ति है, तो असी जे वो चीज़ को नहीं अडोप्ट करांगे तो अगे साड़ी जनरेशन कितना अडोप्ट करेगी उस चीज़। तुसी बड़ी वधिया गल कीती कि मर्यादा क्योंकि वो वस्त्र पहन लेते तो मर्यादा दे विच अज दे समय विच तुसी देखिया कि एक इंटरटेनमेंट का साधन होंदे जा रहे ने रामलीला दे विच। अक्सर असी सोशल मीडिया के उत्ते देखते पे हैं कि रोज़ाना मर्यादा भंग होण दी वीडियो सामने आ रही है कि लगता उस वेले क्योंकि तुसी एक रामलीला नाल जुड़े हुए आ उस वेले जो वीडियोज़ तुसी देखते हो किवें दा महसूस होंदा? देखो जी बड़ी वड्डी विडंबना हैगी है, मैं पहले माफ़ी मांग लगा इस गल का जवाब देने दे विच शायद कुछ लोगों को मेरी गल का इतराज़ ना हो जाए कि जो ए लिबर्टी साढ़े हिंदुइज़म दे विच किते किते ही दे दिंदे आ यह नहीं देनी चाहिए, यह नहीं होना चाहिए है। ईवन कि जिहड़े साढ़े सहयोगी है साढ़े नाल पार्टीसपेट करते हैं असीं ग्रीन रूम च भी बैठते हैं जिन्हों तुम लगता कि यार ये साड़ी गल सुन दे या मान लेंगे अभी उन्होंने कह भी देने यार ऐसे ना आप इस किरदार है तो क्यों ना असी उस किरदार के ही रहीए जब तक असी पौड़ियाँ चढ़ के बाहर नहीं आ जाते। यह नहीं होना चाहिए, बिल्कुल नहीं होना चाहिए है क्योंकि गल फिर हो जाती है मर्यादा की। रीज़न की है कि हूँ सोशल मीडिया एक बड़ा स्ट्रोंग प्लेटफॉर्म है, राइट? पहले जमाना सीगा टीवी का जमाना नहीं सीगा, केबल का जमाना नहीं सीगा। हुण जे ऑडियंस जी असी कहने हैं साढ़े को पंडाल दे विच भी ऑडियंस अच्छी ऑडियंस हैगी है, नंबर ऑफ ऑडियंस बहुत ज़्यादा हैगी है, लेकिन साढ़े को एट ए टाइम कैमरेज चल रहे हैं जिस करके असी वर्ल्ड वाइड घूम रहे, वर्ल्ड वाइड लोग सानू देख रहे हैं है। तो तुसी स्टेज की गल करते हो, मैं तो ईवन यह कहना कि जो तुसी स्टेज तो उतरते हो ग्रीन रूम च बैठे हो तुहाडा सीन थोड़ा बाद चो आना है ਤਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੈਠੋ। ਔਨ ਸਟੇਜ ਤਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੁਛ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਹਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਚੱਲਦਾ ਉਹ ਵੀ ਇੱਕ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਜਿਸ 'ਚ ਫੂਹੜ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈਗੀ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਹਰ ਐਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਹੁਤ ਫਲੇਵਰਸ ਐਡ ਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਔਰ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਵੀ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਇਸ ਹਿਸਾਬ ਦਾ ਕੰਮ ਹੋਵੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਦੇਖਣ 'ਚ ਵੀ ਅੱਛਾ ਲੱਗੇ ਔਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਹ ਰਿਲੀਜੀਅਸ ਭਾਵਨਾ ਲੈ ਕੇ ਜੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਨਾ ਉਹ ਉਸਨੂੰ ਤੰਗ ਨਾ ਹੋਣ, ਆਹਾਤ ਨਾ ਹੋਣ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਛਾ ਲੱਗੇ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ ਯਾਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਬਹੁਤੀ ਕੌਮੇਡੀ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਉਹ ਜਸਟੀਫਾਈ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈਗਾ। ਇੱਕ ਅਖੀਰਲਾ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਵਪਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹੋ, ਰੂਟੀਨ ਰੁਝੇਵੇ ਵਾਧੂ ਰਹਿੰਦੇ ਆ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਵੀ ਬਣ ਜਾਂਦੀ ਹੋਣੀ ਆ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿ ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕ ਹੁਣ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਆ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਆਓ ਅਤੇ ਕਦੋਂ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸੂਤਰਧਾਰ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਉਹ ਦੇਖਣ, ਇੱਕ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ ਅਖੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਹੋਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹਾਂਗੇ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਰਾਮਲੀਲਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਮੰਚਨ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਜਾਂ ਹੋਰ ਹੈ, ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਬਿਹਤਰ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਬਣਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਜਾਂ ਜੋ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਦੇਖਦੇ ਪਏ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪੁਰਾਣੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਉੱਤੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ? ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਕਹਿ ਰਹੇ ਸੀ, ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਵੀ। ਦੇਖੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਅੱਛਾ ਜ਼ਰੀਆ ਹੈਗਾ ਆਪਣੀ ਸੁਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਬਲਵਾਨ ਕਰਨ ਦਾ, ਆਪਣੇ ਨੈਕਸਟ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਹੈ ਮੌਜੂਦਾ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿਓਰ ਕਰਨ ਦਾ ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਜ਼ਰੀਆ ਹੈਗਾ।
और वो है रामलीला जी। रामलीला एक ऐसा मैं कहना स्रोत है, ज्ञान का भंडार है। मैं यकीनन कह सकता कि जे असी रामायण के मैसेजेस नूं समझ आईए, साड़ी जनरेशन समझ आए, तो मेरे ख्याल दे विच जिहड़े घरां दे विच पाड़ पैंदे हैं वो पाड़ पैने बंद हो जाए, क्योंकि जो प्यार जो मुहब्बत दे विच ताकत है वो तुसीं प्रत्यक्ष देख सकते हो चारां भरावां च। प्रभु राम लक्ष्मण भरत जी ते शत्रुघ्न जी, इन्हां दे विच तुसीं जिहड़ा प्यार सी मुहब्बत सी, अक्सर असीं की देखते हैं कि भरावां दे विच परिवारां विच लड़ाई हो रही है प्रॉपर्टी वास्ते, वो मेरी प्रॉपर्टी है, यह मेरी प्रॉपर्टी, मैं ये लेना, मैं वो लेना, मैनू घट मिले तेनू ज़्यादा मिल गया, इत्थे लड़ाई की हो रही है कि तू राजा बन, वो कहता नहीं तू राजा बन। क्या खूबसूरत गल हैगी है, क्या खूबसूरत लड़ाई हैगी है, त्याग। यह चीज़ा जे असी अपने अंदर अडोप्ट कर लीए, असी भी सुखी, साढ़े माँ प्यो भी सुखी, तो साढ़े बच्चे भी सुखी, और साड़ा समाज, साड़ी कौम और साड़ा देश इनू वधन तो उन्नत होने तो और खुशहाल होने तो कोई नहीं रोक सकता। बहुत ही वधिया गल्लां कवरदीप सिंह जी ने साडे नाल सांझियां कीतियां कि रामायण विच बहुत कुछ है सिख लैण दे लई, लेकिन असी इस चीज़ नूं एक हास्य पात्र बना दिते दा है। जेकर असी इस दे जो रामायण दे विच सानूं दस्या जांदा है जे इस नूं अपने रोजाना रुझेव्यां विच अडोप्ट करिए तां साढ़े परिवार साढ़े रिश्तेदार सब खुशहाल हो जाण। पठानकोट तो जतिन शर्मा, न्यूज़ 18 पंजाब।